ऑलराइट यूट्यूब, वेलकम बैक टू चैनल, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। आज हम चला रहे हैं हंटर 350 और आज का व्लॉग हमारा होने वाला है भाई फार्मूला कार्टिंग के ऊपर। आज हम जा रहे हैं फार्मूला कार्टिंग करने। तो भाई हम जा रहे हैं देखो गुरुग्राम पंचगांव टर्बो ड्रिफ्ट वाले पे, क्योंकि आज वीक डेज हैं। तो इनका जो होता है ना, ये जो नोएडा वाला है, इनका रेट थोड़े ज़्यादा हाई है। उधर 700 रुपये में हो रहा है, इधर 1 पर्सन लगभग 1400 में हो रहा है। तो ऑलमोस्ट डबल का डिफरेंस है। तो हमने फिर डिसाइड करा कि भाई हम पंचगांव जाएंगे दोनों भाई, और वहाँ करेंगे फार्मूला कार्टिंग। उसका क्या प्रोसीजर है, सारी चीज़ें आपको बताने वाला हूँ। वीक डेज़ पे क्या प्राइस होता है, वीकेंड पे तो आज लगभग 750 रुपये का प्राइस है। मैंने कॉल करके पूछा था। तो अभी चलते हैं वहीं सीधा गो कार्टिंग पे और देखते हैं क्या क्या सीन है उसका। और भाई यहाँ जा रही है M2। साउंड सुन लो एक बार, क्या ही कहने हैं दोस्त। रेफ करवाऊं, रेफ करवाऊं, रेफ। भाई क्या क्रैकल्स मारे हैं उसने, एक्साइटमेंट लेवल एकदम बूम कर गया मेरा। तो ज़बरदस्त ज़बरदस्त कलर स्कीम बहुत अच्छी लगती है मुझे M2 की। M2 बहुत अच्छा कार है वैसे। एंड मेरा फेवरेट BM ऑलमोस्ट M2 ही है, M2 या M4। बाकी BM में सच कोई कार मुझे पसंद नहीं है। M5 भी इतनी अच्छी नहीं लगती, पुरानी वाली अच्छी लगती थी, बाकी नई वाली तो इतनी अच्छी लगती नहीं है। सो यार ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है भाई, 10 सेकंड रह गए। ये रेड लाइट क्रॉस कर दो कैसे ना कैसे प्लीज़, जल्दी से। धूप में खड़ा होना पड़ेगा नहीं तो। दिल्ली की तो खूबसूरती अलग है दोस्तों, नो मैटर वो क्या चीज़ खूबसूरत हो। मेरा मतलब है कि हर एक चीज़ खूबसूरत है यहाँ की, नो मैटर आप क्या सोच रहे हो, किस बारे में सोच रहे हो, ये बात समझ रहे हो। इफ़ यू नो यू नो। ऑलराइट पीपल, अभी आ चुके हैं गो कार्टिंग ट्रैक के ऊपर हम। और ये हमारे बिल्स दो लोगों के। प्रोसीजर क्या है ना इसका आने का, आप आइए। हम आए हैं F9 पे गुरुग्राम इफ़को चौक, और 800 रुपये वाला हमने लिया है। 11 मिनट का हमारा टाइमिंग है ट्रैक की। 11 मिनट पे हम 11 मिनट तक हम ट्रैक पर आएंगे। और जो चार्जेज़ हैं 800 पर पर्सन है 11 मिनट्स का। ऊपर जाओगे तो बढ़ता रहता है चार्ज। ये हमारे ओवैस भाई बिरयानी खा के आना यहाँ पे, भूख लग रही बहुत। हाँ, और दूसरी चीज़ ये ट्रैक का व्यू कुछ ऐसा मिलता है आपको। देखो भाई, लोकेशन तो अच्छी है, बाकी है कि आना है आपको। उधर रजिस्ट्रेशन रूम है, वहाँ पे रजिस्ट्रेशन करो। एक फॉर्म पे साइन करने है, नंबर डालना है, कुछ नहीं, सिंपल रजिस्ट्रेशन है। फ़ी पे करनी है और आ जाओ अपने और मज़े करो। अब आपको दिखाएंगे भाई इस सेटअप से कैसा दिखता है। बहुत तगड़ा सीन है, ये ज़रूर लाना भाई, इसके बिना मज़ा नहीं आने वाला आपको। पता स्टार्ट करें भाई। मुझे हेलमेट चाहिए बीच में, मुझे कुछ नहीं पता। हमारी वीडियो आप हम दोनों बैठे ना तो वीडियो बना देना हमारी। मोबाइल चाबी रख दीजिएगा। ऐसी तो ऐसे बना दो, बस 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 बस। ऑलराइट, अभी भाई हम आ चुके हैं अपनी कार्ट में। इधर ओवैस भाई हैं, फ़ोन दे दो इन्हें, फ़ोन दे दो इन्हें। चले ओ भाई it is really quick.
भाई उवैस को तुम्हारे भाई ने पीछे छोड़ दिया। उवैस तो बहुत पीछे है भाई, कसू तेरी फट जाएगी। ओ भाई ऑलराइट, आई एम इन थर्ड प्लेस राइट नाउ। इसे ओवरटेक किया। रेस करेंगे, रेस। चल आजा, स्टार्ट कर दे। चल रेडी, इधर आ, इधर आ, इधर आ। चल 3 2 गो, तुझे पकड़ता हूं मैं। चल बेटा चल, आजा। चल चल तेरी बताता हूँ, आओ आजा ब्रो, आजा। वेरी गुड ब्रो, आजा भाई। किधर जाएगा? तो ऑलराइट बॉयज़, ये था भाई आज का व्लॉग। कार्टिंग कर ली, मज़ा आ गया, एक्सपीरियंस बहुत अच्छा है। उवैस भाई से एक्सपीरियंस लेते हैं थोड़ा। सो उवैस भाई, कैसा एक्सपीरियंस है आपका कार्टिंग को लेके? भाई एक्सपीरियंस तो बहुत ही बढ़िया रहा, लेकिन यार ये टूट जो है ना, लेंस ही है। अच्छा अच्छा, मैं इसे दिखा दूँ, निकाल के दिखा दूँ भाई, इसका बहुत अफसोस ये है कोई यार। बात नहीं है, नज़र लगी है किसी की, क्योंकि कल वाली वीडियो पे बहुत सारे रिप्लाईज आ रहे थे भाई को कि भाई क्वालिटी इतनी अच्छे लेवल की क्वालिटी कहाँ से आ रही है। तो बेसिकली हम यूज़ करते हैं इंडी फिल्टर्स, तो क्वालिटी भाई तुम्हें पता ही है। मैंने काफ़ी सारे ब्लॉग डाल रखे हैं, आई बटन में लिंक दे दूँगा, यहाँ से देख लेना। नज़र लग गई, लेंस टूट गया, बट कोई नहीं, क्या कर सकते हैं, 2500 रुपये का आता है। नुकसान तो नुकसान है, लेकिन ये भी अच्छी बात है कि हम नहीं टूटे हैं। बाकी भाई उवैस भाई ये बैठे हैं, अभी कुछ खा पी लेते हैं। हम तो अभी जिंदा हैं, लेंस ही तो टूटा है अभी। बाकी अब थोड़ा खा पी लेते हैं, उसके बाद निकलते हैं घर। आई होप आपको मज़ा आया होगा वीडियो में। मज़ा आया हो तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नया हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सी यू सून इन द नेक्स्ट वन, टिल देन राइट सेफ, स्टे सेफ, एंजॉय।